شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى محترم بھائیوں بزرگوں ये हमने आपके सामने चार पांच आयतें पढ़ी हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत मुख्तसर तरीक़े से इन आयात में जन्नत में जाने और जहन्नम से बचने का तरीक़ा बयान फरमा दिया है। कौन लोग जन्नत में जाएंगे और कौन लोग जहन्नम में जाएंगे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दो दो चार की तरह से इस बात को इन आयतों में समझा दिया। और सबसे बड़ी कामयाबी यही है कि इंसान जन्नत में जाने के काबिल बन जाए, जन्नत में जाने का अहल बन जाए और जहन्नम से नजात मिल जाए। अल्लाह ताला का इरशाद है, فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَاز وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ کہ جو آدمی جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہ کامیاب ہو گیا۔ اور یہ دنیا کی زندگی تو صرف دھوکے کا سامان ہے، تو سب سے بڑی کامیابی یہی قرار دی گئی ہے کہ جنت میں انسان کو داخلہ مل جائے، جہنم سے نجات مل جائے۔ تو ان آیات میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے، فَأَمَّا مَن طَغَى وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى جو شخص سرکشی کرے گا، حدود سے آگے بڑھے گا، ہٹ دھرمی میں مبتلا ہوگا، ظلم و زیادتی پر آمادہ ہوگا، آپے سے باہر ہوگا، وَآثَرَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا اور دنیاوی زندگی کو ترجیح دے گا، تو جہنم اس کا ٹھکانہ ہوگی۔ فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى بس دو باتیں بتائی اللہ تعالیٰ نے کہ جس نے یہ کیا بس جہنم میں ٹھکانہ بن گیا اس کا، سرکشی کی، غرور و گھمنڈ کیا، اللہ تعالیٰ کی اطاعت سے منہ موڑا۔ اللہ نے جو حد بنائی ہے ایک انسان کے لیے اس حد کا خیال نہیں رکھا، آپے سے باہر ہو گیا۔ اب اس میں ساری چیزیں آ گئیں کہ اللہ تعالیٰ کی کبریائی کو تسلیم نہیں کیا، غرور و گھمنڈ میں مبتلا ہو گیا، جیسے فرعون، قارون، حامان، انہوں نے کیا حد سے تجاوز کیا، اور ان کے پیچھے چلنے والے لوگ جتنے بھی ہیں۔ تو انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت کمزور بنایا ہے، اس کو اپنی حقیقت کو سمجھنا چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے کتنا کمزور ہے۔ اس کو غرور و گھمنڈ نہیں کرنا چاہیے۔ انسان تھوڑی سی طاقت کے نشے میں، دولت کے نشے میں، اور جو اس کے اندر ہنر ہے اس کی وجہ سے وہ سمجھتا ہے کہ میں خدا بن گیا، ساری دنیا میری مٹھی میں ہے، اور پھر وہ
किसी को कुछ नहीं समझता है, ना अल्लाह ताला का खौफ है, ना आखिरत है, सब पर जुल्म करता है, कोई हलाल और हराम का फ़र्क नहीं करता, हद से तजावुज़ ये एक जहन्नमी शख्स की ज़िंदगी के अंदर हुदूद का ख्याल नहीं होता। हुदूद क्या है इंसान के, कि आप अल्लाह ताला की तौहीद पर कायम रहो, अल्लाह की इताअत करो, हलाल और हराम का ख्याल करो, हर शख्स के हुकूक अदा करो। फम्मा मन तगा, लेकिन वो सरकशी करता है, ना वो बड़ों को बड़ा समझता है, ना माँ बाप को समझता है, ना बीवी को, ना बच्चों को, ना पड़ोसियों को, सब पर ज़्यादती दस्त दराज़ी करता है। वह आसर अलहयात दुनिया, और दुनिया भी ज़िंदगी को तरजीह देता है, सब कुछ इसी ज़िंदगी को समझ लेता है कि मुझे यहीं रहना है। अब यहाँ वो लंबी लंबी बिल्डिंगें बनाने में और दौलत के अंबार लगाने में और दुनिया की लज्जतें हासिल करने में लग जाता है। वो सोचता है कि बाबर बाएश फोश के आलम दोबारा नेस्त, कि यही ज़िंदगी है, इसमें मज़ा लूट लो, फिर तो दोबारा तो कोई ज़िंदगी मिलने वाली नहीं, बस इसी लज्जत को, दुनिया की लज्जत को ही लज्जत समझता है, आखिरत का तसव्वुर ही नहीं है, आखिरत का यकीन ही नहीं है, तो उसको जहन्नम में जाना पड़ेगा। फ़इन्नल जहीम हियल मावा, जिसने ये किया उसका ठिकाना जहन्नम है। व अम्मा मन खाफ मकाम रब्बिही व नहा नफ्स अनिल हवा, अब दूसरा गिरोह, ये जहन्नमी गिरोह अल्लाह ताला ने दो बातों में बयान फरमा दिया, सरकशी, गुरूर, घमंड, जुल्म व ज़्यादती, हुदूद का ख्याल ना करना, अपने दायरे में ना रहना, और दुनिया की ज़िंदगी को सब कुछ समझ लेना, उसी में घुस जाना, उसी की लज्जतें लेने के लिए अपने आप को खपा लेना, आखिरत की तरफ तवज्जो ना होना, तो ये जहन्नमी शख्स है। وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى, یہاں بھی دو باتیں اللہ نے بتائیں, وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ, اور جو شخص اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا, اس بات کو اپنے سامنے رکھا کہ اللہ کے سامنے مجھے حاضر ہونا ہے, میرے رب کے سامنے مجھے एक दिन पेश होना है, तो मैं क्या हिसाब दूंगा अल्लाह ताला को, मेरा रब मुझसे पूछेगा जो ज़िंदगी दी थी वो ज़िंदगी कहाँ लगाई, बोलो, जो हमने तुमको सलाहियतें दी थी उनका क्या इस्तेमाल किया, बताओ, तो वो डर जाता है कि मेरा रब पूछेगा तो मैं क्या बताऊँगा कि मैंने तो तुझे माना ही नहीं, मैं तेरे सामने सजदा ही नहीं करता था, मैं तो बस दुनिया में मुनहमिक था, तो वो डर जाता है कि मुझे अल्लाह के सामने हाजिर होना है, फिर इसी डर की वजह से वो अल्लाह ताला की इताअत करता है कि नहीं ये काम नहीं करूँगा। अल्लाह ताला पूछेगा कि तुमने नमाजें क्यों नहीं पढ़ी, तो मैं क्या जवाब दूँगा, तुमने रोज़ा क्यों नहीं रखा, तो मैं क्या जवाब दूँगा, तुमने हज क्यों नहीं किया माल होने के बावजूद, मैं क्या जवाब दूंगा, तुमने ये हराम माल क्यों कमाया, मैं क्या जवाब दूंगा, तो अल्लाह ताला के सामने पेश होने से डरता है वो, तो एक एक ख्याल में वो हिसाब करता है। हासिबू अनफुसकुम क़ब्ल अन तुहासबू, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह उन्होंने फरमाया कि दुनिया में अपना हिसाब कर लो कबल इसके कि आखिरत में अल्लाह ताला तुम्हारा हिसाब करे। आज अमल करना है, हिसाब करेगा नहीं कोई, अल्लाह की तरफ से फरिश्ता आकर नहीं कहेगा ये काम क्यों किया, कल हिसाब होगा, अमल नहीं होगा, तो वो डरता है कि मैं जाऊँगा तो क्या पूछेगा अल्लाह ताला मुझसे। हदीस में आया क्या पूछा जाएगा कि हत्ता युस अला अन अरबाइन,
अन उमरी ही फीमा अपना, पूछा जाएगा कि ये उम्र कहाँ फना की तुमने, ये जो उम्र दी थी हमने, जो दिन के 24 घंटे और महीने के 30 दिन और साल के 12 महीने और ज़िंदगी के 70 साल, ये तुमने कहाँ लगाए, ये तुम हिसाब दो। अब ये जो सवाल होगा तो अब यहीं वो डरता है कि मैं क्या हिसाब दूंगा। आप गौर कर लीजिए कि हमारी उम्र कहाँ फना हो रही है। 70 साल की उम्र भी मान लो तो बालिग होने तक की उम्र निकाल दीजिए 15 साल, तो बचे 55 साल। 55 साल से बालिग हुए, 55 साल बचे बालिग होने के बाद से, 15 साल के बाद से, तो 8 घंटे सोने में गुजर गए, यानी 1/3, एक तिहाई हिस्सा, तो तकरीबन 18 साल, एक तिहाई हिस्सा, 18 साल तकरीबन वो गुजर गए सोने की उम्र। अब बचे 38 साल, तो अब इसमें कितने घंटे इबादत में गुजरते हैं आप हिसाब लगाइए, और कितने खाने पीने में और लघवियात में गुजरते हैं 24 घंटों में से। हमारा कमाने का अगर देखा जाए तनासुब, तो आदमी दुकान पे जाता है बस कमाने में लगा रहता है, सुबह ड्यूटी पे जाता है तो ये निकल गए एक तिहाई, ये निकल गए कमाने की उम्र जो कमाई, तो 18 साल ये निकल गए, 19 साल, अब सिर्फ 19 बचे। तो अब 8 जो घंटे बचते हैं उसमें आप देखिए खाने पीने में कितना वक्त गुजर जाता है, अब 19 साल रह गए सिर्फ, अब 8 घंटे के हिसाब से 19 साल सिर्फ रहे, तो खाने पीने में हमारा वक्त कितना जाता है, कम से कम 2 घंटे तो खाने पीने में गुजर जाते हैं, तो एक चौथाई 19 में से एक चौथाई निकाल लो 5 साल, तो अब सिर्फ 14 साल बचे। अब बाकी खेल कूद में मोबाइल वगैरह में गुजर जाता है 4 घंटे, अब बचे 8-9 साल। अब उसमें क्या हम 2 घंटा अल्लाह ताला की इबादत में गुजारते हैं, 2 घंटा अगर इसमें 2 घंटे गुजारते हैं अल्लाह की इबादत में, तो सिर्फ हमारे 4 साल इबादत में गुजरे अल्लाह की इबादत में, सिर्फ 4 साल गुजरे हमारे कितनी उम्र के, यानी कितना हिस्सा गुजरा 70 में से 4 साल, तो इतना कम तनासुब हमारा, यानी 20वां हिस्सा भी उम्र का अल्लाह की इबादत में नहीं गुजरा, 19 हिस्से हमने सब गुजार दिए गुजरे, तो क्या हिसाब देंगे अल्लाह ताला को। ये उस वक्त है जब कोई नमाज पढ़ने आ जाए तो 2 घंटे मान ली हमने कि आपने इबादत में गुजार दिए, तब ये हाल है, और अगर ये भी नहीं इबादत में लगाए तो क्या हिसाब देंगे अल्लाह ताला को। अल्लाह ताला पूछेगा उम्र कहाँ फना की, अल्लाह ताला पूछेगा माल कहाँ से हासिल किया, कहाँ खर्च किया, क्या जवाब दे सकेंगे अल्लाह ताला को कि अल्लाह ताला हमने हलाल से किया था और सही जगह खर्च किया था, जो मालूम था उस पर अमल किया कि नहीं किया। तो जो शख्स डरा कि अल्लाह के सामने मुझे एक दिन हाजिर होना है, फअम्मा मन खाफ मकाम व नहा नफ्स अनिल हवा, फिर अपने आप को ख्वाहिशात से उसने रोका कि नहीं मुझे ख्वाहिश के मुताबिक ज़िंदगी नहीं गुजारना है, अल्लाह के सामने जाना है, मुझे अल्लाह की इताअत करके गुजारना है, मुझे लज्जतों में नहीं पड़ना है, मुझे तो अल्लाह ताला को राज़ी करके जाना है इस दुनिया से। तो जिसने ये 2 बातें इख्तियार की कि अल्लाह के सामने हाजिर होना है, इसका ख्याल रखा और ख्वाहिश से बचा, ये ख्वाहिश ही इंसान को मारती है, ये ख्वाहिश ही जहन्नम में ले जाती। हदीस शरीफ में फरमाया गया कि
जन्नत को घेर दिया गया है मुजाहिदों से, नापसंदीदा कामों से। नमाज पढ़ो साहब, रोज़े रखो, हज करो, ये ना खाओ, ये ना पियो, ये करो। तो कहा जन्नत इसी में है, जन्नत को इन चीज़ों से घेरा गया है, और जहन्नम को घेर दिया गया ख्वाहिशात से, जो चाहे करो, हराम खाओ, नमाज छोड़ो, रोज़े छोड़ो, मटर गश्ती करो, फौजकारी करो, तो फिर कहाँ, फिर जहन्नम में जाना पड़ेगा। तो जो अल्लाह के सामने हाजिर होने से डरा और अपने आप को बचाया कि रोक लो भाई, अब होश में आ जाओ, अल्लाह के सामने हाजिर होना है, ये सब ना करो, हराम काम ना करो, दूसरों का माल ना खाओ, दूसरों के हुकूक ना दबाओ, अल्लाह ताला की इबादत को फरामोश ना करो, अल्लाह के सामने हाजिर होना है। तो जो ये डरा और फिर अपने आप को रोका, काबू में किया, तो जन्नत उसका ठिकाना। बहुत मामूली बात है, ख्वाहिश के पीछे चलेंगे और हद से बढ़ेंगे, जहन्नम में जाएंगे। अल्लाह से डरेंगे, आखिरत से डरेंगे, ख्वाहिश से रोकेंगे, अल्लाह की शरीयत पर चलेंगे, जन्नत में जाएंगे। अल्लाह ताला हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।